पाकिस्तान कुदरती वसाइल की दौलत से मालामाल और नौजवान आबादी की अक्सरियत रखने वाला एक ऐसा मुल्क है जो, जो जोग्राफियाई एतवार से दुनिया की चंद बड़ी मैशतों के संगम पर वाक़ है इन तमाम एडवांटेजेस के साथ तो इस मुल्क को गैर मुल्की सरमाकारी के लिए एक मकनातीस होना चाहिए लेकिन अफसोस अभी तक ऐसा हो नहीं सका। so the last 40 फोर्टी गुजश् चालीस सालों से पाकिस्तान का माइक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क पैदावारी सरमाकारी के लिए साजगार नहीं है इसलिए यहाँ अशिया की पैदावार या खिदमत की पेशकश के बजाय से पैसा कमाया जाता है महदूद बरामदा कमजोर सलाहियत और कलील मुद्दती फ़वाद पर तवज्जे ने बर रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी या एफ डी आई के असरा को रोक दिया है आइए आज की इस वीडियो में इस सूरत हाल आरोप एक नज़र डालते हैं गुजश्तर चार सालों में पाकिस्तान में एफ डी आई ब मुश्किल मुल्क कौमी पैदावार या जी डी पी के सिफर अशारिया छह फीसद तक पहुँची है एक तरक्की पजीर मुल्क के लिए ये अदद बहुत कम है अगर हम ऐसे ही एक मिडिल इनकम कंट्री वियतनाम की मिसाल लें तो इसकी जी डी पी में एफ डी आई का हिस्सा चार अशारिया चार फीसद बनता है तो आखिर पाकिस्तान में ऐसी कौन सी बात है जो गैर मुल्की को करने से रोक रही है? हमने गैर मुल्की कंपनियों को मुनाफा मुल्क से वापस ले जाने की इजाज़त दी है हमने गैर मुल्कियों को कंपनियों की सौ फीसदी मलकियत की भी इजाज़त दी है और हम उमूी तौर पर एफ टी आई की नोयत के बारे में काफ़ी लचकदार रहे हैं कागजी पॉलिसियों की हद तक तो हर दौर में पाकिस्तान ने हमेशा से गैर मुल्की सरमा को रागिब करने के लिए भरपूर कोशिशें की हैं लेकिन हकीकत कुछ मुख्तलिफ कहानी बयान करती है ये एक खोखली बिजनेस टैक्स पॉलिसी है और अगर आप पाकिस्तान में एक आम मल्टी नेशनल कंपनी को देखें तो इसे अपनी आमदनी का पचास ऐसी साठ फीसद अदा करना पड़ सकता है इसके साथ साथ एक और अहम फैक्टर है जो पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए हमेशा ही बड़ी रुकावट रहा है यानी मुल्क के अहम तरीन कारोबारी मामला के हवाले से किस से बात की जाए सिविलियन सिविलियनों से या फिर मुल्क के बासर फौजी हुकाम से। अक्सर माहरीन का कहना है कि मुल्क की फौज की मुख्त कारोबारी शोबों में बड़े पैमाने पर मदाखलत की वजह से सरमाकों का धुंधलाना शुरू हो जाता है एक पूरी फौजी तजारती सल्तनत है वो मीशत के तकरीबन हर शोबे में है वो इंश्योरेंस बैंकिंग में है यहाँ तक कि उनके पास लॉन्ड्रिया भी हैं के हर शोबे में फौज का असर है और चूंकि वो मारात याफ्ता हैं इसलिए निजी शोबे को मुश्किल का सामना करना पड़ता है, so, मेरा ये है कि कुछ शोबों में मुसाकत इतनी मजबूत नहीं है जो कि सरमाको को काम करने की इजाज़त दे औसत उप मुश्तम पाकिस्तान में, में तो तलाश करना आसान नहीं है क्यूँकी हम अपनी अफरादी को यूरोप अमरीका खलीजी मालिक के हाथों गुमा रहे हैं मेरे ख्याल में ये एक और ऐसा चैलेंज है जिसका पाकिस्तान में सरमाकों को सामना है इन पाकिस्तान फेस ऐसे मुतद चैलेंजेस का सामना करने के बावजूद पाकिस्तान का मुआशी मंजरनामा कुछ हद तक गैर मुल्की सरमाकारी अपनी तरफ रागब करता है क्योंकि इस जनूब एशियाई मुल्क का जोग्राफियाई सियासी मकाम इसे खास तौर पर पड़ोसी ममालिक के लिए पुरकशिश बनाता है पाकिस्तान एज ए डेवलपिंग कंट्री पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मुल्क होने के नाते एक ऐसे खत्ते में मौजूद है जो तरक्की के लिहाज से सबसे बड़ी के बराबर में वाक़ है चुनाचे हम चीन और भारत के साथ साथ वस्ती एशिया के भी पड़ोस में है तो तो uh, पाँच सालों में चीन ने पाकिस्तान में दो अशारिया अठासी बिलियन यूरो की सरमाकारी की है जिससे वो मुल्क का सबसे बड़ा गैर मुल्की सरमा बन गया है जबकि बरतानिया अमरीका और मुतदा अरब इमारात ने भी पाकिस्तान में नुमाया सरमाकारी कर रखी है अब सवाल यह है की चीन की भारी सरमा अब तक पाकिस्तान के लिए कितनी मुफीद साबित हो सकी है so really... चीनी सरमाकारी ने हकीकी मानों में पाकिस्तानी मीशत में कोई किरदार अदा नहीं किया है हाँ हमारे पास बहुत ज्यादा सरमाकारी हुई है सरमायाकारी कहीं ज्यादा चीनी कर्जे और रोल ओवर है जो मीशत के लिए फायदा मंद है मिसाल के तौर पर गवादर पोर्ट को ले ले हमने ग्वादर पोर्ट चीन को 40 साल के लिए लीज पर दी और मालूम हुआ कि ग्वादर पोर्ट की आमदनी पर चीन और पाकिस्तान के दरमियान रेवेन्यू शेयरिंग फार्मूले के तहत पाकिस्तान का हिस्सा नौ फीसद और चीन का इक्यानवे फीसद था पाकिस्तान में चीन की सरमाकारी सिर्फ गवादर पोर्ट तक महदूद नहीं बल्कि मुल्क भर में फैली हुई है इसमें मुख्तलिफ इंफ्रास्ट्रक्चर के मनसूबे शामिल है जिनमें पावर प्लांट भी मौजूद है गुजशत पाँच सालों में तो का शोबा गैर मुल्की बर सरमाकारी सरमाकारी है मालियाती शोबा एक बिलियन यूरो के साथ तेल और गैस की तलाश और फिर मवालात और तजारत के शोबों का नंबर आता है जहाँ चीनी सरमाकारी ने पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे को तकवीत दी है वहीं इन मनसूबों के माशी फवायद और पायदारी मुसलसल बहस का मौजू हुई है अगर अगले दो तीन सालों में इस सूरत हाल में तब्दीली आना शुरू न हुई तो शायद हम कभी नहीं बदलेंगे पाकिस्तान अपनी वसी बाद दौलत सोने लीथियम और तांबे समेत दीगर नायाब जमीनी अनासर से फ़ायदा उठाने के लिए गैर मुल्की सरमाकारी केसूल के लिए सरगर्मे अमल है ये मुल्की मीशत को फरोग देने का एक बड़ा मौका है जब दुनिया असर रीसेट के मरहले में है तो ये मरहला एक तरफ वाज मौका फ्राम करता है और दूसरी तरफ खतरा तो व्यूवर्स अब इस सारी सूरत मद्देजर रखते हुए ये नतीजा अखज करना मुश्किल नहीं कि पाकिस्तान गैर मुल्की सरमाकारी के लिए बड़ी सलाहित का हामिल मुल्क तो है मगर इनसे मुस्तफ होने के लिए जाम असला और सियासी इस्तेकाम की अशद जरूरत है हमारी आज की इस एक्सप्लेन वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आप पाकिस्तान समेत आलमी इकतसदी अमूर को नए और दिलचस्प सावियों से जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारी प्ले में मौजूद दीगर वीडियो ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आप इस मौजू के हवाले से अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और एक तमीरी मकालमे के साथ अपनी हमारी और दीगर सार्फी की मालूमत में इजाफा कर सकते हैं अभी के लिए मुझे इरफान आफ्ताब और हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी